बच्चा थोड़ा सा स्नीज करता है और मेडिसिन शुरू। तो सुनो डियर पेरेंट्स, जैसा कि हम सब जानते हैं कि बच्चों में स्नीजिंग, कोल्ड कफ बहुत कॉमन होता है, लेकिन इसके होते ही हम बच्चे को मेडिकेशन देना शुरू कर देते हैं। बट एज वी नो कि ज्यादातर स्नीजिंग, कोल्ड और कफ वायरल इटियोलॉजी का होता है, वायरस की वजह से होता है, तो वो अपने आप 5 से 7 दिन में ठीक हो जाता है। इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट है प्रॉपर रेस्ट, एडिक्वेट स्लीप एंड एडिक्वेट हाइड्रेशन। कोल्ड एंड कफ के टाइम भी प्रॉपर न्यूट्रिशन मेंटेन करना हेल्प्स अ लॉट इन रिकवरी। तो आप भी अपने बच्चे को ओवर मेडिकेशन ना दें, क्योंकि ओवर मेडिकेशन से हमारे ऑर्गन्स जैसे लिवर एंड किडनी पे एक्स्ट्रा लोड पड़ता है। नेक्स्ट टाइम आप भी पैनिक ना हो और आपको बनना है एक स्मार्ट पेरेंट जो बच्चे की बॉडी को समझे, ना कि पैनिक करें। डू राइट स्मार्ट पेरेंट इन द कमेंट्स अगर आप इस बात से सहमत हैं। थैंक यू।